6 खिलौने देखने में एक जैसे हैं परंतु एक खिलौना हल्का है। शेष 5 खिलौने समान भार के हैं। यदि उनमें से हल्का खिलौना को अलग करना हो तो हमें कम से कम कितनी बार तराजू का उपयोग करना पड़ेगा, यानी हमें कितनी बार तौलना पड़ेगा। दोस्तों हम क्वेश्चन दोबारा पढ़ते हैं। 6 खिलौने समान देखने में समान आकार के हैं तथा उनमें से एक खिलौने कम भार का है। बाकी 5 खिलौने समान भार के हैं। यदि हमें उनमें से हल्का खिलौना को अलग करना हो तो हमें तराजू का कितना बार उपयोग करना पड़ेगा। दोस्तों हल कीजिए। हम आपको एक एक मिनट का समय देते हैं, उसके बाद हम आपको बताएंगे। चलिए आपका समय शुरू होता है अब। आपका समय समाप्त होता है। चलिए बताते हैं। देखिए 6 खिलौने को सबसे पहले तीन तीन खिलौने को दो पलड़ में तौलेंगे। ठीक, तो तीन तीन खिलौने अलग हो जाएंगे। फिर तीन तीन खिलौनों में से एक एक खिलौनों को पलड़ों में तौलेंगे। तो दो दो खिलौने जब तौलेंगे तो एक खिलौने हमारा शेष बचेगा। यदि दोनों खिलौने बराबर हैं तो ये रखा हुआ खिलौना हल्का होगा। यदि उसमें से दोनों खिलौने में से अगर एक खिलौना हल्का एक खिलौना होगा, एक भारी होगा, तो हम ऐसे ही अलग कर सकते हैं। तो दोस्तों आपने अभी देखा इतना इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन रीजनिंग का। ये रीजनिंग का क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। ऐसे विभिन्न ट्रिकी आप क्वेश्चन देख सकते हैं। दोस्तों माय हैबिट्स माय पावर को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने अभी तक माय हैबिट्स माय पावर को सब्सक्राइब नहीं किया है। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग वीडियो।